वेलकम टू आवर चैनल। मैं आज बर्ड्स के बारे में ऐसे फैक्ट्स बताने वाला हूँ, आप बोलेंगे कि माइंड ब्लोइंग यार। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो हमारे 5th नंबर पे आते हैं डक्स। जो डक्स होते हैं वो एक आँख खुला करके सोते हैं, इसी वजह से उन्हें डॉल्फिन का दूसरा रूप भी बताया जाता है। लेकिन पूरे डक्स नहीं, उनमें से कुछ ही स्पीसीज ऐसे सो पाते हैं और कुछ बर्ड के स्पीसीज भी ऐसे सो सकते हैं। तो हमारे 4th नंबर पे आते हैं जो हमिंग बर्ड्स होते हैं ना, वो पीछे और 360 डिग्री तक घूम सकते हैं, उनके पंख ही कुछ ऐसे होते हैं। तो हमारे 3rd नंबर पे आता है सुरका और अन्नाज हमिंग बर्ड। तो ये जो हमिंग बर्ड होता है वो अपना कलर चेंज कर सकता है ना। ये बहुत बड़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट। अब आप सोच रहे होगे मैंने दूसरा हमिंग बर्ड क्यों लिया, क्योंकि इस वजह से, उसके कलर चेंज करने के वजह से ये बहुत ब्यूटीफुल होता है। और इसके बारे में मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। ये बर्ड मेनली अमेरिका में पाए जाते हैं। 2nd नंबर पे आता है रपेल्स वर्चर। जो रपेल्स वर्चर होते हैं वो सबसे हाईएस्ट फ्लाइंग बर्ड होते हैं, जो कि 37,000 फीट अबव द सी लेवल उड़ते हैं, है ना, एक इंटरेस्टिंग फैक्ट। तो हमारे 1st नंबर पे आता है आर्टिक टर्न। आर्टिक टर्न एक ऐसा बर्ड है जो कि 44,100 माइल्स तक उड़ते हैं। वो भी, उनका लाइफ स्पैन होता है सिर्फ और सिर्फ 30 ईयर्स। वो डे लाइट में ही ज़्यादा अच्छी तरह से देख सकते होते हैं। इन्हें चैम्पियन लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेंट भी बोला जाता है, क्योंकि ये बहुत दूर तक उड़ सकते हैं बिना कुछ थकाव के। ऐसा और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और तमाम लोगों के साथ शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।